तो गाइस एक लड़के बुला रहा हूँ, उससे पड़ती है इसकी। ये कह रहा है उसको मत बुला भाई, हाथ पैर जोड़ो, क्या हाथ पैर जोड़ो। आज वाला फोन दिखाना है जो जिससे मैं पहली बार देख रहा हूँ। ओ वाह, देखा वाला फोन। ये चेक करिए, यहाँ पे मैकेनिक हमारे गाँव में रहते हैं राहुल भाई। खाने में जरा हमारा झोल की सब्जी और तो गाइस मुझे ब्लैकमेल कर दी, मेरा बर्थडे आना है ना, इसलिए मैंने बर्थडे के लिए क्या क्या ख्वाब खोल लिए थे। तो हे गाइस, क्या हाल चाल आप सबके, उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे। मैं आपका दोस्त पवन लेके आ चुका आप सभी के लिए आज फिर से एक न्यू व्लॉग। गाइस आज सुबह सुबह एक पोपट हो गया, सुबह से उठ के मैं रोज़ जिम जाता हूँ 4:30 बजे उठ के, तो आज खतरा वो हो गया। मैं आज 4:30 बजे नहीं उठा, अब 5 बजे उठा और सिराज को कॉल मिला, सिराज भी नहीं उठा था आज। सिराज कह रहे मेरे सर पर दर्द हो रही है, तो शाम को आएंगे, आज शाम के समय आएंगे जिम पे। तो गाइस अभी तक सोया था मैं, अभी बज रहे 9, 4:30 बजे उठने वाला बंदा 9 बजे उठ रहा है। गाइस सोचो कितनी तेज नींद आई थी आज। मतलब शाम को जाएंगे आज जिम करने, धूप में निकल लेंगे 4 बजे, पहुँचेंगे वहाँ 5 बजे का जिम खुलता है, 6-7 बजे करेंगे, 7-7:30 बजे निकल लेंगे, उस टाइम तो उजाला रहता है। सही हो गया। तो चलिए गाइस आज के दिन की शुरुआत करते हैं आपके साथ। इसी चक्कर आज सुबह सुबह एक दुर्घटना हुई, मतलब ये ऊपर से गिरते रहते हैं, कभी गिर सकते, पर ये अब भी गिर गया इतना सारा। अगर इसके सर के ऊपर गिरता ना, चोट लगती से भयंकर वाली। तो उस टाइम कोई नहीं था जब गिरा है। गाइस आपको पता ही होनी चाहिए मैं सुबह उठ के सीधे पहले क्या करता हूँ, मतलब कॉलगेट वॉलगेट कर लेता हूँ, फिर खाता हूँ रोटी सब्जी दूध खा के मिलता है। गाइस यही काम है मेरा, सुबह से लेकर खाना खाता हूँ, दिन में खाता हूँ, शाम को खाना खाता हूँ, कुछ कर नहीं पाता हूँ, खाली वीडियो बनाते रहता हूँ मैं। मेरा एक गोल है बस, वीडियो बनाना, दिन में एक वीडियो बन जाए कैसे भी, वही चाहिए बस। पूरा दिन मेरा ऐसे करता है वीडियो बनाते बनाते। तो गाइस पहले खाना खा ले, तो आपसे बहुत गपशप मार ली। 2000 years later. खाना पीना तो हो गया, चलिए चलते बाहर को। आज भाई बहुत गर्मी हुई है, आजकल बहुत गर्मी हो रही, तो मैं सो रहा हूँ वो ऊपर छत में, अपने उसके मकान के छत पे सो रहा हूँ। तो कल रात में छत में सोया तो बारिश आ गई बहुत ही, अकेले सोया था मैं, फिर अंदर दौड़ना पड़ा मुझे 11-12 बजे। तो चलिए गाइस चलते अब बाहर। फिर गाइस ऊपर आम डाले अचार बनाने के लिए, पहले इनको सुखाते फिर अचार नहीं इनका, तो ना ये आम खैर रंग के है। ऐसा भी मुझे दादी मिले तो मुझसे बोले थे कि तू व्हाट्सएप पे रोज़ ये क्या लगाता है, देखो देखो। मैं कंफ्यूज आता हूँ, ये देखो देखो क्या था। मतलब मैं व्हाट्सएप पे रोज़ लगाता हूँ ना, जब भी वीडियो आता हूँ मैं लिखता हूँ देखा क्या वीडियो के वो सोचते क्या देखा मतलब। तो उन्होंने कहा आपसे कि ऐसे लगाना कि पहले अपने चैनल का नाम लिखना, फिर ऐसे लगा देना, ताकि लोग समझ पाए कि ये वीडियो के लिए देखा क्या कह रहे। मैं ऐसे लगाता हूँ देखा क्या क्वेश्चन मार्क। तो कहा इससे चलिए चलता, अभी राहुल बैठा यहाँ पे। ये चेक करिए, यहाँ पे मैकेनिक हमारे गांव में रहते हैं राहुल भाई। ये चेक करिए, गाड़ियाँ खोल लगी पूरी। तो क्या ये चेक करिए, 2 मैकेनिक लग गए हैं अभी काम पे, अपनी बाइक की खोलने पे। भाई मैं उस बाइक के ऊपर बैठा हूँ, दुनिया की एकमात्र बाइक ऐसी है जो बिना चाबी की चल जाती है। भाई बिना चाबी की चल जाती है। तो मैं इसे चलाने की कोशिश कर रहा हूँ, राहुल भाई से मांग रहा हूँ, भाई राहुल दे दे भाई। देखिए कैसे घुमा रही है ऊपर भाई, रोड पे ले चल, रोड पे। एक बाइक तो सही होकर चले गई, राहुल भाई ने सही कर दी, अपनी बाइक सही कर रहा है। अभी तो उसकी बाइक सही कर रहा था, वो ले गया अपनी बाइक। गाइस मैं अब जा रहा हूँ घर को, क्योंकि अब राहुल हो तो अपनी गाड़ी सही कर रहे, उसको जाना है नैनीताल में, मतलब कहीं जा रहा हो बुकिंग मैं तो चलता हूँ घर को। अब डिजाक पे आता हूँ, फिर उसका कॉल आया दोबारा। पवन हर बार कॉल करता है तो बेमतलब में कॉल करता है, यहाँ आ जा। अब मैं चले गया बाइक लेकर, कह रहा अभी बुलाऊंगा तो ये कॉल करूँगा दोबारा। मैंने कहा मत करिए भूल के भी। तो चलिए चलता है डिजाक पे। 2000 years later. इस आज वाला फ़ोन दिखाना है जो जिससे मैं पहली बार देख रहा हूँ। ओ बाहर देखा ये वाला फ़ोन पहली बार देख रहा हूँ गाइस, फर्स्ट टाइम। देखो कैसा कैमरा दे पहन के भाई, इसके पीछे का कैमरा, पीछे का तकड़ा ऊपर जाएगा, पीछे ऊपर आएगा। अरे भाई गाइस कैमरा क्या तगड़ा है इसका भाई साहब। ये सेल्फी कौन सी है, सेल्फी का है, सेल्फी का गाइस देख रहे हो, चेक कर रहे हो। डिराक पे मैं और पीयूष हम लोग प्लान बनना है अकेले जाने का, नहाने के चले। तो गाइस एक लड़के बुला रहा हूँ, उससे पड़ती है इसकी।
ये कह रहा है उसको मत बुला भाई, हाथ पैर जोड़ो, या हाथ पैर जोड़ दे रहे मेरा कहाँ जोड़ा कि उसको मत बुला, क्योंकि उससे बहुत फटती है इसकी, ये डरता है उसे डुबाने से। तो डूब मतलब वहाँ डूबने लायक है क्या जो तुझसे डर रहा है? अरे कहाँ डर रहा हूँ यार, भाई बहुत भयंकर वाला डर रहा है उससे, बहुत भयंकर वाला। और आप भी रोज सोच रहे हो कि हम रोज रोज नहाने कहाँ चला रहे हैं। गाइस पहाड़ में है तो पहाड़ का मजा तो लेंगे ना यार, क्या भी लेंगे ना मजा। सही बात है। तो भाई हवा चल रही है, कुछ सुनाई नहीं दे रहा होगा आपको। खाना हो गया था कैंसिल, तो हम आगे ऊपर को, मम्मी मुझे मिली नीचे, मम्मी लेके आ गई मुझे खदेड़ के, मतलब मारते मारते ले आई कि नहाने क्यों जा रहा है ऐसे से, डांटते लोग घर वाले यार नहाने के। तो ऊपर आके मैं घर पे आ गया सीधे। 2000 years later. गाइस अभी मैं जरा सो गया था, बहुत भयंकर नींद आ गई गाइस। और आज का सपने से ऐसा आ रहे हैं ना भयंकर वाले, जो डरा दे रहे, पूरा डरा दे रहे, और ऊपर से मुझे मज़ा भी आ रहा है कुछ अलग ही। तो अभी मैं खाना को जरा मैं 11:30 बजे से सोया था, अभी उठा हूँ 1:30 बजे। तो मैं खाना खा रहा हूँ, जरा खाना ना खाते फिर जरा चलता है। जिम भी 3:30 बजे जाना है, 3-4 बजे, क्योंकि हम सुबह नहीं गए थे ना जिम, इसलिए अभी जाना है दिन में। तो गाइस धूप में जाना। खाने में जरा हमारा जोई की सब्जी और चावल, थोड़ी से वो प्याज। तो गाइस खा के मिलता है, बहुत ही नींद आ रही है वैसे भी। अभी खा के फिर मुँह हाथ धोता हूँ, फिर चलते हैं वहाँ को जिम में। तो चले 2000 years later. रोड पे आ चुके हैं हम। सराज भाई का इंतजार कर रहा था कब से, गाड़ियाँ बहुत गई जब से आया नहीं था, तो हम गाड़ी के रुके, क्योंकि इतनी धूप में कौन चल के आएगा गाइस, बहुत ज़्यादा धूप हो रही, बहुत ज़्यादा। गाड़ी में आएंगे फिर मिलेंगे आके, या पता नहीं हो सकता है तो उसके अंदर भी बनाएंगे हाल वैसे होंगे शाम के समय होंगे। तो गाइस शाम के समय बहुत बोल रहा है कि बहुत लोग होंगे, देखते हैं कितने लोग होते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो गाइस बहुत बड़ा पोपट हो गया, कोई गाड़ी आ नहीं थी, हमने आधे घंटे बैठे थे। हम जाने लगे नीचे को, मैं जा रहा कहाँ को गाइस, जैसे और भी खिलाना पड़ा नीचे जाने के लिए। ये ऐसे फालतू नहीं आता, मतलब अपने घर को आता है, आजकल फोन में है ना, इसलिए नहीं आ रहा है नीचे को। तो इसे कुछ खिला के ले गया नीचे को, तब जा रहे नीचे को एक्सरसाइज करेंगे। 2000 years later. गाइस हम घर पहुंच गए थे, हम जरा रनिंग करने के लिए गए थे। चेक करिए कौन सी मिठाई है, पत्ते में लपेट के खतरनाक तरीके से। गाइस मिठाई का नाम बताओ जल्दी कमेंट में। आपको जैसे ही पता है आजकल गर्मी से बहुत हाल बेहाल है, मतलब पहाड़ों में तो बहुत भयंकर वाली गर्मी चली, कभी बारिश भी नहीं हो रही है। हाँ मतलब दिल्ली उधर मैंने सुना कि बारिश हुई है पता नहीं, सुना मैंने ऐसा। तो इसी कारण हम जो रोटी अंदर बनाते थे, आज बाहर बना के, बाहर ठंडी हवा में बनाते दीदी लोग। ये चेक करिए गाइस, बाहर बनाई जा रही रोटी एकदम ठंडी ठंडी हवाओं में। तो गाइस ये मुझे ब्लैकमेल कर रही है, मेरा बर्थडे आना है ना, इसलिए मैंने बर्थडे के लिए क्या क्या ख्वाब सो लिए थे, तो मुझे सब बता रही है। और ये दोनों ब्लैकमेल कर रहे हैं मुझे भयंकर तरीके से, और सबसे ज़्यादा ये कर रही है। ये बहुत दिनों बाद दिख रही होगी आपको व्लॉग में। ये चप्पल अपनी चप्पल लगा के तू खुद ही वो कर रही, चुप रहे, बहुत दिनों बाद ये दिख रही। और गाइस आज हमने बनाई कटहल की सब्जी कुकर में, तो दिखाएंगे अभी कटहल की सब्जी कैसी होती है, कैसा रिएक्शन होता है हमारा। क्या बोलूँ, आपको कैसी लगती है कटहल की सब्जी? बढ़िया लगती है। तो गाइस इसे देख के मेरे व्यूज़ आते हैं, ये स्मार्ट है ना। गाइस आप आज का पूरा टूर यहीं पे ख़त्म कर दे। अगर आपको इस वीडियो में ज़रा सा भी मजा आता तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रॉम P1 के व्लॉग।